एकदम से क्योंकि गार्डनों में क्योंकि कमरों में यार पेड़ और कमरे में भी पेड़ चम चुके हैं यार, तो आप लोग समझते हैं क्योंकि यहाँ पे कोई भी रहता नहीं, इसमें शायद और यार पेड़ों की जड़ें यार देख ली, इससे आप दिखाया अच्छे से मतलब सुविधा दी गई थी उन लोगों को। आज के समय पूरा कंडीशन पूरा पड़ा हुआ अंदर के साइड में। आज के समय में पुराना एकदम ताला हो जा चुका है, फिर भी उस समय में ताला डाल दिया गया था क्योंकि खतरा इतना ज्यादा था, कोई भी अंदर लगा था यार कसम से यार। भाई कमरे से कुछ आया था क्या? इस तरफ आवाज इसी तरफ से आई थी, तो हम लोग जाएंगे। वही बहुत ज्यादा इधर झज्जर बिल्डिंग है यार, पुरानी बिल्डिंग है ना भैया। क्या है देख, चल के देखते हैं यार। मतलब जैसे कि मतलब फैमिली वैसे ही गायब हो गई थी, कुछ भी यहाँ से हिला डुला नहीं। आप लोग देख सकते यार बक्से उक्से अभी भी रहना भी ठीक यार, देख सकते हैं पूरा रहस्यमय तरीके से फैमिली पूरी। चल यार पेड़ भी बहुत चल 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 भाई तू चल के अंदर, चल अंदर चल देखते हैं क्या है यार देखते हैं कपड़े। आजा भैया, भैया डरने की तो बात है यार भाई। अभी यार। हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से स्वागत है आप सबका एक नई लोकेशन पे। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें, ये जो पीछे पुराना बिल्डिंग दिख रहा है, ये PWD का ऑफिस था पहले कभी पुराने समय में। आज का पूरा बिल्डिंग जर्जर हो जा चुका है, कोई भी यहाँ पे नहीं रहता, आसपास भी यहाँ पे कोई नहीं निकलता है। क्योंकि यहाँ की एक रियल घटना है, खतरनाक घटना है कि जो पहले फैमिली यहाँ पे रहा करती थी, एक शाम वो रहस्यमय तरीके से यहाँ से गायब हो गई पूरी फैमिली। और उसके बाद कुछ समय बाद उसमें से एक कर्मचारी रात के टाइम में यहाँ पे घूमता हुआ नज़र आता है। उसकी वजह से इसके बाद में कई लोगों को यहाँ पे रहने के लिए दिया गया, मगर कोई भी यहाँ पर टिक नहीं सका। ही नहीं हुआ यार। वो रहने के एक दिन रुका, 2 दिन रुका, उसके बाद चला गया। वो पूछने पे यही बताया कि आज के समय में वो नज़र आता है, लोगों को परेशान करता है, रहने नहीं देता है। तो हम लोग जाके देखेंगे ये रियल बात है या फिर कोई अफवाह है, ये तो जाने के बाद ही पता लगेगा। तो भाई आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट कर रहे हैं, जो भाई चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक करना भाई, क्योंकि हम लोग इतना रिस्क लेके जा रहे हैं अंदर, क्योंकि यहाँ पे कीड़े मकोड़े और भी बहुत ही खतरनाक चीज़ें हैं। और बिल्डिंग भी पूरा एकदम पुराना टूटा फूटा है, कितने टाइम कौन सा मतलब गिर भी सकता है। तो हम लोग पूरा रिस्क लेके जा रहे हैं अपनी जिम्मेदारी पे। चलते हैं भाई। चलो यार भाई आगे चलते हैं, देखते हैं। यार पहले ऑफिस भी था और यहाँ पर रहने के लिए घर भी बने थे जो पास ही में बने हुए हैं, क्योंकि अब सारी बिल्डिंगें पुरानी हो चुकी हैं एकदम से, क्योंकि बिल्डिंगों में पेड़ और जम चुके हैं यार। तो आप लोग समझ ही सकते हैं कितनी पुरानी बिल्डिंगें होंगी ये। चले मेरे क्या इसमें देखते चलते आ जाए यार भाई, चलते हैं इसमें। एकदम संभल के जाना होगा इसके अंदर, क्योंकि यार क्योंकि ये बहुत पुराना बिल्डिंग है भाई। आ जाए यार। क्या था यार? क्योंकि बिल्डिंग बहुत पुरानी है यार, जाला वाला लगा पड़ा है, जाला जर्जर। उसको अंदर आने दो। ओए क्या यार, किसी के कदमों की आवाज आई तो कोई ऐसा लगा कि चल रहा कोई। हाँ भैया इस तरफ आ जा यार। क्या इस तरफ भी देख लेते हैं यार कुछ, क्योंकि कमरों में यार पेड़ और कमरे में भी पेड़ जम चुके हैं यार, तो आप लोग समझते हैं। देख सकते हैं सामने रसोई घर है, इसमें खाना वाना बनता होगा कभी। आज के समय में आप लोग कंडीशन देख सकते हैं कितना पुराना हो गया, कितना अंदर कचरा हो गया है, क्योंकि यहाँ पे कोई भी रहता नहीं। इसमें शायद यार पेड़ों की जड़ें यार देख ली, इससे आप दिखाया यार भाई, पेड़ों की जड़ें एकदम अंदर तक आ चुकी है दोस्तों। और ये इसमें तार वार लगे हुए, कपड़े पर ऐसा सुखाने के लिए, फैलाने के लिए लगे होंगे। और यहाँ से इसके अंदर पानी के लिए पूरी अच्छे से मतलब सुविधा दी गई थी उन लोगों को। आज के समय पूरा कंडीशन खराब हो जा चुकी है। अभी तक तो यार इसमें दिखाने आते भाई यार, उस तरफ चलते हैं जहाँ पर घर बने हुए थे यार। आजा भाई। जंगल भी बहुत ज्यादा है यार यहाँ पर। यार भाई दरवाजे दिखा यार, कितनी पुरानी बिल्डिंगें हैं एकदम, क्योंकि आप लोग देख ही सकते हैं यार कितने समय यार पुराने समय में ताला डाला गया था। अंदर कैमरा डाल एक बार देखिए भाई यार, आराम से दिखना यार। ये देख सकते हो मिट्टी उट्टी पूरा पड़ा हुआ अंदर के साइड में।
आज के समय में पुराना एकदम ताला हो जा चुका है, फिर भी उस समय में ताला डाल दिया गया था क्योंकि खतरा इतना ज़्यादा था। कोई भी अंदर धोखे से भी चला जाता था, उसको मौत निश्चित थी। आज ये भी ताला नया डाले हम लोग। इसके अंदर भी कैमरा घुसा है, देख इसके भाई अंदर देख ले यार एक बार, बिल्डिंग बहुत पुरानी है तो इसके आवाज़ कैसी है यार, अजीब सी आवाज़ है ना, इस तरह से आवाज़ तो सुननी पड़ती है। ओए ओए, क्या भाई? किसी ने मुझे को धक्का दिया है यार मेरे को। सच में यार, सच में, हमको भी कसम लग से रहा था भाई। पीछे से उसने हम बताया नहीं थे, मगर हमको भी लग रहा था पीछे से कोई, कसम से भाई किसी ने धक्का दिया यहीं से। अभी हमको लगा था यार, कसम से यार। भाई कमरे से कुछ आया क्या? इस तरफ नहीं है यार। चलिए यार, अभी तक यार एक्टिविटी तो यार नजर आ रही है, लेकिन अभी तक कुछ ऐसा दिखा नहीं है जैसे हम लोगों को यार पूरा विश्वास हो चुके हो जाए कुछ यार है यहाँ पर। कुछ हम लोगों को धक्का टाइप का महसूस हुआ है। कैमरामैन को भी धक्का लगा, हमको भी ऐसा लगा था पीछे कोई चल रहा था और ऐसे जो कि यार अभी दिखी नहीं यार। तो इसमें चले जा, चलो थोड़ा सा चलो चल के देख लेते हैं यार। चल भाई से यार देखते चलते यार। जानवर का बहुत ज़्यादा गंदगी फैला के गया इसके अंदर। यार अब कोई रहता नहीं है यार, तो जानवर बाहर आ जाते हैं। यहाँ पे लकड़ियाँ पड़ी हुई हैं, इसके अंदर क्या है भाई? देख यार भाई, आवाज़ सुनी यार, कहीं से कुछ आ रही है आवाज़ यार। आवाज़ आ रही है। वो यार भाई, चल भाई तो बाहर कैप्चर करते हैं। जंगल पूरा यार, पूरा जंगल है चारों तरफ, फिर भी ओए आवाज़ है कहीं से भाई। आवाज़ तो आ रही है यार भाई कहीं से। कहीं से आवाज आ आवाज। अरे ओए वो भी भाई। ओए, क्या ओ यार ओए, वो आखिर भाई यहाँ से लगा यार। ये यार देख। कुछ है यार वहाँ पर। ये वो चीज़ सामने है ना, हाँ सामने है, कसम से भाई ये। कैप्चर कर यार, तो उसका वो चीज़ साइड सामने में एकदम देख सकते अबे हो। भाई ये क्या कर रहा है अटैक कर देगी यार। यार? इस तरफ से भी आवाज़ आ रही है यार, उधर भी आवाज़ चले यार। भाई भाई यार दिखते यार इस तरफ क्या? आवाज़ आ रही है क्योंकि यार ओए ये क्या है? इस तरफ भी बिल्डिंग बनी हुई है यार, ओह। तो हमें लगता है यार इस तरफ से भी आवाज़ आ तो रही है। बहुत पुरानी झज्जर बिल्डिंग है यार। ओए अबे ओए, क्या चीज़ है भाई? निकल यार निकल। ओए ओए निकल। इधर से पहले यार ओए देखते हैं आगे। ओए वो चीज़ आ रही, कुछ सामने आ रहा है, देख। अमित भाई, अमित भाई निकल आ, ओए निकल, जल्दी निकल यार, वो आ रहा है यार जानवर कोई, लग रहा है जानवर ही कोई है यार। ओए निकल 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 भाई, निकल तू निकल यार भाई मेरा, निकल जल्दी निकल इधर से यार, वो अटैक कर सकता है यार कुछ। ओए ये पुरानी बिल्डिंग एक भीतर है यार, क्या किया जाए यार? भाई इसके अंदर चले क्या? उसके अंदर कोई एक्टिविटी लग रही है, तो जानवर भी चला रहा है। चल भाई यार चल देखते इसके हैं अंदर यार देखते हैं, क्योंकि जंगल बहुत ज़्यादा है यहाँ पर, तो हम लोगों की यार मोबाइल की टार्च ऑन करना पड़ गया है, क्योंकि यार इधर से ही आवाज़ आई थी यार। इस तरफ से चलते हैं यार भाई, क्योंकि आवाज़ इसी तरफ से आई थी, तो हम लोग जाएंगे। ओए बहुत ज़्यादा इधर इधर झज्जर बिल्डिंग है यार पुरानी बिल्डिंग है ना भैया, यार लगा यार इस तरफ ओ भाई बहुत यार पुराना, यार बहुत कसम से खतरनाक बहुत पुराना झज्जर बिल्डिंग है यार। यार अंदर चले गए क्या? वो क्योंकि अलमारियाँ अब भी बनी हुई हैं यार, इसी तरफ से आवाज़ आई थी, लेकिन पूरी पुराना बिल्डिंग। ओ यार आवाज़ तो यार इसी तरफ से आई थी, लेकिन कुछ यार दिख नहीं रहा है, कुछ भी नहीं दिखा है इसके अंदर। इधर आ जाइए। ओ यार जंगल भी है यार इस तरफ बिल्डिंग के, है भैया देखिए ना। चल भाई क्या है देख, चल के देखते हैं यार। मतलब जैसे कि मतलब फैमिली वैसे ही गायब हो गई थी, कुछ भी यहाँ से हिला डुला नहीं। ओए आप लोग देख सकते यार हैं, बक्से उक्से अभी भी रखे हुए हैं यार, बक्से उक्से कसम से भाई हम लोग झूठ नहीं बोल रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं, देख ही सकते हैं यार। आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा
यहाँ पे बिल्डिंग है यार। खतरनाक बिल्डिंग है कसम से भाई। हम लोग ना यार, डेंजर यार, बहुत डेंजर दोस्त ये बिल्डिंग यार। इस तरफ देख यार, पूरा यार। ये इनका पूरा दिखा यार भाई। पूरी फैमिली की फैमिली पूरी यहाँ से यहाँ से गायब हो गई थी, यही घर से गायब हुई थी वो फैमिली। यही वो घर है भाई जहाँ पे अबे ओए, इसमें देख, इसमें क्या है यार? रहस्यमयी तरीके से। इधर चल, इधर इस साइड में कैमरा लगा। चल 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 भाई, इधर से तू चल, इधर से, इधर से नहीं, उधर से चल यार भाई जाते हैं यार, इसमें जंगल में रुकना भी ठीक यार। देख सकते हैं पूरा रहस्यमयी तरीके से फैमिली पूरी। चल यार, यार। पेड़ भी बहुत चल, ज़्यादा चल, हो चल भाई, चुके हैं तू चल। बिल्डिंग के अंदर। चल अंदर चल, देखते हैं क्या है यार। देखते हैं यार क्या है, सब कुछ है यहाँ। देख सकते हैं रिकॉर्ड उन किया लोगों के कपड़े आज भी इसमें पड़े हुए हैं, वैसे ही जैसे कि फैमिली गायब हुई थी तब से आज तक वैसे ही कपड़े पड़े हुए हैं। कपड़े हिले डुले तक नहीं है इसके अंदर। क्या किया जाए, अंदर चला जाए क्या भाई? बस आ जाए यार, देखते हैं कपड़े। ओए, अभी यार लगा यार अंदर बैठ। कपड़े दिखा यार। अंदर कुछ भी नहीं बदला है इसके अंदर, भी नहीं बदला इसके अंदर अभी तक भाई, वैसे ही वैसे सब पड़ा हुआ है। क्या किया जाए अंदर? और ऐसा बहुत ही भयानक, समझ में नहीं आ रहा। बहुत ही भयानक यहाँ पे मंजर है भाई। यार भाई यहाँ से निकलते हैं अजीब यार। सी आवाज आई है यार, क्योंकि यार आवाज इस तरफ से आवाज आई थी तो यार हम लोग आए थे यार। भागना पड़ा भागने का यार गार्ड की पूरा भूल भुलैया जैसा बना हुआ है अंदर यार। इस तरफ लगा यार। ओए कसम से यार, भाई, इस यहाँ तरफ पे लगा यार। इस तरफ यार दीवारें तो बनी। कोई भी आ नहीं सकता यहाँ पे भाई। यहाँ दिन में लोगों की रूह कांपती है यार यहाँ पे आने में। आप लोगों को ये लोकेशन इंस्टाग्राम पे मिल जाएगी, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं इंस्टाग्राम से। ओए इस तरफ दिखा क्या है भाई? यार भाई इस तरफ। ओ यार दरवाजे लगे, देख ये यार क्या दरवाजा हुआ है। लॉक है इधर से, ये बाहर से। लॉक पड़ा हुआ पूरा। चल यार भाई चलते हैं यार। ये क्या है यार? चल भाई यार। चल निकल यार भाई। हो सकता है हम लोगों के साथ इतना रिस्क लेके हम इधर आए हैं। इसी तरफ से निकल चले क्या भाई? इधर कोई रास्ता नहीं। चल यार भाई, तो उस तरफ से निकलते हैं यार। और यार क्या है यार? पूरा भूल भुलैया जैसा दोस्तों बना हुआ है। हम लोग बहुत ही क्योंकि यार पहले बताते हैं TW का यहाँ पे रहते थे जो लोग यार फैमिली रहती थी। कर्मचारी थे यार, उनकी फैमिली यहाँ पर रहती थी यार। तो सिर्फ 10-12 लोग थे फैमिली में, सारे एक ही रात में गायब 3-4 थे। बिल्डिंगें बनी हैं तो यार। तो आज भी उसमें एक सदस्य, आज भी उसकी आत्मा नजर आती है यहाँ पे। तो हम लोग कोशिश किए दिखाने की, शायद एक दो बार आवाज ही हो यार भाई, चल यार अबे जा यार। तो आप लोगों ने देखा यार, इस तरह में चले क्या यार? चले चल देखते हाँ, हैं। चलते हैं थोड़ा सा। यार ये भी जो है बिल्डिंग बनी हुई यार, इसमें भी लोग रहते थे यार, कर्मचारी लोग। यार ये क्या पड़ा हुआ है? ये उन लोगों को शायद ये क्या है यार? ये क्या चीज़ है? उन लोगों की रसीद वसीद का कुछ ये सही रखनी पड़ी हुई है यार। चल यार, यार आवाज तो यार कुछ सुनाई पड़ रही है यार। अजीब सी आवाज आ रही थी इधर से। हम लोग सोचा देखते हैं जाके। भाई क्या है यार? ये कुछ
कुछ छोड़ो यार उसको। चलो यार पड़े रहने दो यार, टच हाथ कोई मत चीज लगाओ यार। आप किसी चीज को मत लगाना। जंगल भी यार, जंगल है यार, छोड़ यार, बहुत ज्यादा जंगल है यार। चलो भाई निकल यार, कुछ भी हो सकता है यहाँ पे, क्योंकि पुराना सामान देख रहे हो कितना पुराना ये चीज है, उन्हीं लोगों का सामान है दोस्तों। यहाँ पे कोई भी तब से भटका नहीं है। काफी दिनों से आप लोग देख सकते हो जानवरों की कितनी ज्यादा यहाँ पे गंदगी फैलाई है, कोई भी आता नहीं यहाँ पे। अबे भाई पीछे क्या यार, भाई निकल गया। ओए ओए निकल यार, क्या हुआ? कोई दरवाजा हिल रहा था यार। निकल यार, हमको दिखाई दिया यार, भाई लगा यार पीछे। ओए हाय निकल यार, निकल अबे यार क्या, रुक जा यार भाई। कोई बात नहीं यार, कोई अजीब सी आवाज आ रही है, चल छोड़ यार। अबे यार सुना आवाज यार आ रही है, लगा यार पीछे भाई। अबे यार ओए वो चीज ओ यार निकल यार, कैप्चर कर एक बार यार थोड़ा अच्छे से। ये ओए फिर अरे निकल। भाई तो यार ज़्यादा देर रुकना यहाँ पे बिल्कुल भी ठीक नहीं रहेगा यार, कुछ भी हो सकता है, क्योंकि आप दो इसकी यार, आप कंडीशन लोगों ने कितनी देखा ज़्यादा यार, खराब कितनी थी। बहुत ज़्यादा तो दोस्तों आप लोगों से खतरनाक चाहते हैं इजाज़त, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में किसी नई लोकेशन के साथ में। दोस्तों आप लोग यार करते हैं यार, थोड़ा आप सा उम्मीद लोगों करते हैं आप लोग को वीडियो वीडियो अच्छी बहुत लगेगी अच्छा होगी, तो आप लोग वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और निकलते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।